इसलिए कृष्णा गोदावरी के डेल्टा को भारत का धान का कटोरा तथा कावेरी के डेल्टा को दक्षिण भारत का धान का कटोरा कहते हैं। तमिलनाडु के बाद ये लौटता मानसून हिंद महासागर पर पहुंच जाता है और इस प्रकार भारत में मानसून की यात्रा और मुख्य वर्षा का दौर समाप्त हो जाता है। यद्यपि कुछ वर्षा उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्र में शीत ऋतु एवं कुछ ग्रीष्म ऋतु में भी होती है, किंतु उसकी मात्रा कम होती है। मैदानी क्षेत्रों में ग्रीष्म ऋतु की वर्षा पछुआ विक्षोभ के कारण होती है। इसके साथ ओलावृष्टि और हिमवृष्टि भी कभी कभी हो जाती है, जो कि तैयार फसलों को व्यापक क्षति पहुंचाती है।